बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह आज जो है ना कुर्बानी के बकरे दिखा रहा हूँ। वीडियो एंड तक देखना। वीडियो अच्छी लगे सब्सक्राइब लाइक दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करना। सतार गोड फार्म से मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह। ये अबलग राजनपुरी गुलाबी बकरा है। जो भाई भी लेना चाह रहे रब्ता कर सकता है। सतार गोड फार्म से मिलेंगे। रब्ता नंबर 0340 70 56 420। दूसरा नंबर है 0344 720 64 63। 0344720646 पे रब्ता करना। सतार गोड फार्म से मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह। ये है दांतों में दो। ये एक नंबर पे आ रहा है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। खूबसूरत ही बकरा है अल्हम्दुलिल्लाह। जो भाई लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है। सतार गोड फार्म से मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह। प्यारा बकरा है अबलग। इससे अलावा और ये गुलाबी बकरा खड़ा हुआ है माशाल्लाह खूबसूरत परवन में दूसरे नंबर पे आ रहा है। गुलाबी बकरा दांतों में दो है माशाल्लाह। प्यारा बकरा है, दो दांत है। जो भाई लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है। ये है 3 नंबर पे गुलाबी एक नंबर माशाल्लाह नर बकरा दांतों में दो। ये पठ खड़ी हुई है, ये भी दांतों में दो है। चौथे नंबर पे आ रही है मादी पठ। 5वें नंबर पे ये गुलाबी बकरा खड़ा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत परंत में माशाल्लाह। ये खड़ा हुआ है 5वें नंबर पे और एक अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी गुलाबी है मुंडे राजनपुरी गुलाबी बकरे माशाल्लाह। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकते हैं। सतार गोड फार्म से अल्हम्दुलिल्लाह मिलेंगे माशाल्लाह। इसकी नकोड़ झाला देख सकते हैं। जो भी लेना चाह रहे हैं रब्ता कर सकते हैं। अरे क्या का प्यारे बकरे हैं। 4 बकरे हैं उसमें एक मादी है। ये भी मादी पाठ है। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। खूबसूरत प्यारी मुंडी पाठ है। इसके अलावा ये अबला के और ये भी गुलाबी बकरा खड़ा हुआ है। इसके अलावा ये गुलाबी मादी पाठ खड़ी हुई है माशाल्लाह खूबसूरत परन में। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है माशाल्लाह। इसकी कीमत जो है ना 30 हज़ार होएंगी फ़ाइनल। ये 30 हज़ार के फ़ाइनल होएंगे। जो भी लेना चाह रहा है। ये हैं 5 बकरे, 4 बकरे एक मादी पाठ अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत परन में। एक मादी 4 नर। जो भी लेना चाह रहे रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। 30 हज़ार के मिलेंगे। खूबसूरत 5 बकरे हैं राजनपुरी गुलाबी एक नंबर और 5 बकरे 4 बकरे एक मादी पाठ अल्हम्दुलिल्लाह। 4 जो है ना नर बकरे हैं और एक मादी है माशाल्लाह। ये भी गुलाबी है राजनपुरी 2 दांत। ये भी गुलाबी है राजनपुरी 2 दांत और ये अबलग माशाल्लाह। तीसरे नंबर पे ये भी नर है और ये भी खड़ा हुआ है। ये चौथे नंबर पे ये भी नर बकरा है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। वो जो खड़ी है ना मादी है। 5वें नंबर पे ये मादी खड़ी हुई है खूबसूरत। ये भी दांतों में 2 है अल्हम्दुलिल्लाह। डबल हड्डी में गुलाबी माशाल्लाह। प्यारे से प्यारा माल है गुलाबी एक नंबर। नकोड़ झाला देख सकते हो। राजनपुरी 2 दांत के हैं माशाल्लाह खूबसूरत परन में। ये माशाल्लाह 2 दांत की पाठ अल्हम्दुलिल्लाह। दांतों में 2 है गुलाबी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत। ये बकरी गब्बन है। ये भी गुलाबी है अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत है माशाल्लाह। गब्बन बकरी है 2 महीने कंफर्म गब्बन है। और इसके अलावा ये गुलाबी पाठ है राजनपुरी। ये 2 हैं, एक नर एक मादी। एक फील है, एक मेल एक फीमेल है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये अबलग जो है ना ये मादी है और ये गुलाबी जो है ना ये नर है। ये दोनों बच्चे हैं और ये गुलाबी बकरी है गब्बन और ये पठ है माशाल्लाह खूबसूरत परन में अल्हम्दुलिल्लाह। ये बकरा है आंडू अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी गुलाबी पाठ है 5 महीने की है माशाल्लाह खूबसूरत परन में अल्हम्दुलिल्लाह। 5 महीने की गुलाबी पाठ है ये भी। अरे छोड़ दे को अल्हम्दुलिल्लाह। ये 5 महीने की गुलाबी है राजनपुरी। इसकी नकोड़ देख सकते हो। आँख भी वाइट है और कान देख गुलाबी है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। 5 महीने की है ये गुलाबी पाठ अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें जो है ना 5 बकरे गुलाबी राजनपुरी और 6-7 जो है ना मादी पट्ठे हैं खूबसूरत। ये 2 दांत के बकरे भी हैं इसमें कुर्बानी के और पालने वाले भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। खूबसूरत परन में गुलाबी लाड की लाड। जो भाई ख़रीदना चाह रहा है रब्ता कर सकता है सतार गोड फार्म से अल्हम्दुलिल्लाह। ये मिलेंगे माशाल्लाह खूबसूरत गुलाबी है। ये दोनों नर हैं। ये गुलाबी दोनों नर बकरे हैं ये माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो एंड तक देखना। वीडियो अच्छी लगे सब्सक्राइब लाइक दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करना माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये दोनों गुलाबी हैं राजनपुरी गुलाबी बकरे हैं। और ये भी बकरा खड़ा हुआ है माशाल्लाह अबलग राजनपुरी। और वो बकरी है गबन। ये पाठ गुलाबी खड़ी हुई है
माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत परिंदे हैं, बकरी और बकरे भी राजनपुरी गुलाबी हैं माशाल्लाह। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है, सतार गोड फार्म से मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा से अच्छा। ये नर बकरा खड़ा हुआ है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये मादी गुलाबी पाठ खड़ी हुई है 5 महीने की, और ये नर बकरा खड़ा हुआ है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये पाठ है, इसमें 2 बकरी हैं, 2 बकरे हैं नर गुलाबी। 11 जानवर हैं गुलाबी, एक नंबर। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। ये अबलग पाठ खड़ी हुई है माशाल्लाह, खूबसूरत मार है, प्यारा मार है अल्हम्दुलिल्लाह।